So students, as you know, we have completed the chapter Human Environment Interaction, Tropical and the Subtropical Region. I hope you enjoyed the chapter and all the concepts are clear to you. Got it, children? So now we are discussing as per our discussion. Here are the question and answers. So now we will be discussing the question and answers. Children, the first question is, name the continent जहाँ पे Amazon Basin is located. तो Amazon Basin, continent पूछ रहे. Please try to understand, continent they are asking, they are not asking country. Because Amazon Basin and Amazon River, try to understand, is passing through many countries. Got it? That's why किसी एक country का नाम नहीं दे सकते हैं इसमें. So what they have asked is, what is the question that is asked here is, that which all places is Amazon River passing through? Which all continent? इसके बाद, what are the crops grown by the people of the Amazon Basin? Very simple answer. Tapioca, pineapple, sweet potato, all these vegetables are there that is being grown by the Amazon Basin people. And they are also growing manioc. Manioc, yahan pe tapioca diya hua hai. Manioc, wo grow karte hain, which is also known as cassava. And then we know about the cocoa is very common one, cocoa and coffee. Got it? Okay. Next is... Very nice. You know, you should remember the name of the birds and the animals. Plants found here. इसका नाम पता होना बहुत जरूरी है. Okay. तो आप ये देख लो, इसमें the names are given here. Toucans, hummingbird, the bird of paradise. These are some of the birds which are found in this rainforest of Amazon. Amazon rainforest में ये हमको मिलते हैं. तो आपको इसमें birds का नाम बताना था. So this is GK also very important that toucan, कभी इस bird का नाम सुना है आपने? Hummingbird का नाम तो सुना होगा. Because when it is flying, उस समय उसमें एक अलग तरीके की आवाज़ आती है, humming type का. So that's why it is called as a hummingbird. Then bird of paradise are the birds that are likely are the birds that likely to be found in the rainforest. Iske baad, major cities located on the river Ganga. Kaun si major cities hain? Allahabad, Kanpur, Lucknow, Varanasi, Patna, Kolkata. Now these are the cities. You very well know about these cities. Got it, children? तो आप इन cities का नाम बता सकते हैं, which is located near river Ganga. Where is the one-horned rhinoceros found? One-horned rhinoceros, you know very well. It is found in the Brahmaputra plains. Okay? इसके बाद है MCQs. Correct answer क्या है? अभी ऊपर में तो हमने पढ़ा था, toucans are the type of bird. Yes, of course, so we are taking this, it is a bird. Then, manioc is a staple food of course, Amazon. Okay. Then, Kolkata is located on the banks of river. Yes, Hooghly. Got it? Iske baad, deodars and firs. Deodars, Kolkata, I'm sorry, Kolkata is located on the bank of river Hooghly. Deodars and firs are the types of coniferous trees. Got it, children? Please mention about the coniferous trees. After that, we are talking about the Bengal tiger. Kahan pe milta hai ye Bengal tiger? It is found in the Delta area. Delta area mein you are getting the Bengal tiger. So this is the answer. Some of the very simple as the following. Cotton textile aap mark kar do Varanasi. Okay. Maloka kya hai? What is Maloka? No ideas? Come on, children. You can easily tell.
ओके मलोका, हियर इट इज मेंशन, ये ना यहाँ ऊपर में कहीं पे दिया हुआ था मलोका. स्लैंटिंग रूफ इज देयर ऑन मलोका ना, हाउस, बिग हाउसेज आर. पिरहाना तो फिश है. एंड सरी कल्चर के थ्रू हम क्या करते हैं, वी आर डूइंग द सिल्क रियरिंग, सिल्क वर्म. देन यू हैव द काजीरंगा, काजीरंगा इज इन असम. नाउ प्लीज अंडरस्टैंड देयर आर सम, दीज क्वेश्चन आर टॉकिंग अबाउट गिव रीजन, क्या कारण हो सकता है, आपको उसके बारे में बताना है. रेन फॉरेस्ट जो है वो ख़त्म हो रहा है, रेन फॉरेस्ट आर डिप्लीटिंग, वाई. येस ऑफकोर्स, ये जो ख़त्म हो रहा है रेन फॉरेस्ट, जिसका एक खास कारण है जो लोग रहते हैं, द पीपल हु आर लिविंग इन दीज रेन फॉरेस्ट. ओके, दिस पॉपुलेशन इज पुश्ड आउट फॉर द डेवलपमेंटल एक्टिविटीज, इनको हटा दिया जाता है, इनके साथ बुरी तरह से बिहेव किया जाता है. दिस इज वॉट इज समथिंग वेरी सैड एंड इट इज आई मीन इट इज नॉट एट ऑल प्रॉपर. इट इज गिविंग लॉट ऑफ other kind of a feeling to the people living in this area. Okay, so indigenous population is pushed out for the development activities, which is leading to the destruction of the rainforest. To kya hota hai, jo log yahan ke rehne wale hain, the people who belong to a place, who are living in that place from a very long time, unko us jagah se hatana nahi chahiye. First thing is this. Another very important thing जो कि हमको समझना है, जो कि हमको सीख के समझ के हमको रखना है, that is large scale deforestation. लार्ज स्केल डिफॉरेस्टेशन के वजह से अमेजन पे तो फ़र्क पड़ ही रहा है, it is also destroying the oxygen coming out from this forest. तो इस forest को बचा के रखना is our moral responsibility. Okay? और क्या क्या करते हैं, कंस्ट्रक्शन ऑफ रोड, इंडस्ट्री, हाउसेस, हर जगह पे पेड़ों की ज़रूरत पड़ती है. सो दे आर टेकिंग दीज, हर जगह पे दे आर कटिंग द ट्रीज इन द अमेजन फॉरेस्ट. गॉट इट. देन फॉर फ्रॉम द फॉरेस्ट एंड इकोनॉमिक प्रॉफिट. गॉट इट चिल्ड्रेन. सो दिस आर द यूजेस ऑफ द अमेजन फॉरेस्ट. प्लीज मेंशन अबाउट इट एंड यू विल बी गेटिंग गुड मार्क्स. गॉट इट. After that, the next very important one is that paddy, chawal. Paddy is grown in the Ganga Brahmaputra plains, Ganga Brahmaputra area. It is grown. And why it is so? Because it could grow in Tamil Nadu also, Kerala also. Lekin udhar nahi grow karke, maximum is grown in this side. And sufficient amount यहाँ पे इसलिए we find this because water is in abundance and rice की खेती के लिए for growing rice water की बहुत ज़्यादा ज़रूरत पड़ती है. That's why this is one reason. Another reason is paddy requires fertile alluvial soil. बहुत ही अच्छी सी ज़मीन चाहिए paddy को grow करने के लिए, जो कि गंगा plains पे easily available है. जहाँ पे भी गंगा इज़ गोइंग विथ इट्स फ्लोइंग, आई मीन विथ इट्स कम्स लॉट ऑफ डेब्रिज दैट इज़ फुल ऑफ न्यूट्रिएंट्स. सो व्हेन गंगा डिपॉजिट्स ऑल दिस न्यूट्रिएंट्स ऑन द बैंक ऑफ रिवर गंगा, तो गंगा वाटर बिकम्स वेरी गुड. सो द फर्टाइल, द सॉइल बिकम्स वेरी फर्टाइल. ओके, देन रेनफॉल एंड टेम्परेचर आर ऑल्सो, रेनफॉल कितना होना चाहिए, टेम्परेचर कितना होना चाहिए, दिस ऑल्सो सपोर्ट्स द ग्रोथ ऑफ पैडी. ओके, सो चिल्ड्रेन वी हैव डिस्कस द क्वेश्चन आंसर्स ऑल्सो. योर चैप्टर 8 फॉर ज्योग्राफी इज एब्सोल्यूटली ओवर. नाउ वॉट यू नीड टू कॉन्सेंट्रेट ऑन, अब हम क्या करेंगे, वी विल बी स्टार्टिंग अ न्यू चैप्टर. कौन सा, ऑफकोर्स इट्स यू नो आई नेवर टेल यू, अचानक इट्स अ सरप्राइज. लेट्स बिगिन विद द चैप्टर एंड आई होप यू लाइक द दिस एंड द अदर चैप्टर एज वेल. ओके, सो लेट्स स्टार्ट एंड लेट्स सी. टिल देन चिल्ड्रन ऑल द बेस्ट एंड थैंक यू सो मच.
Hello students, so just now we had a discussion on the question answers. Okay, we discussed the question answers of chapter 8, geography. Geography ka bhi chapter 8 khatam ho gaya. Now we are starting with the 9th chapter in history. As I told you that once we are over with the question answers were very simple, isn't it? सिंपल क्वेश्चन आंसर वी हैड जस्ट नाउ हैड अ डिस्कशन. आप उसको लिख लेना अपने नोटबुक्स में. सेंड द नोटबुक्स टू मी एंड आई विल बी डूइंग द करेक्शंस. नॉट अ प्रॉब्लम एट ऑल. बट देन अ वेरी इंटरेस्टिंग चैप्टर दैट वाज स्टार्टिंग 9th चैप्टर में 18th चैप्टर इन ज्योग्राफी. वन थिंग दैट वाज वेरी इंटरेस्टिंग वाज द लास्ट टॉपिक दैट वाज देयर. लास्ट पैराग्राफ वी आर टॉकिंग अबाउट टूरिज्म. मतलब द टूरिस्ट स्पॉट्स all over the world, Indian tourist spots are very famous. Got it? Because Ganga Brahmaputra basin ki jab hum baat kar rahe hain na, to lot of actually it came to my mind that I did not tell you. So before starting the chapter, I just wanted to point it out that lot of tourists visit the Ganga Brahmaputra basin. एंड कौन कौन सी जगह है? ताजमहल है आगरा में, ताजमहल इज देयर. इलाहाबाद का तो द आई मीन इट इज प्रयागराज. एंड द कुंभ का मेला इज सो फेमस. देन यू हैव द सारनाथ उत्तर प्रदेश में है, बिहार में है. लखनऊ में देयर इज इमाम बाड़ा. इमाम बाड़ा इफ यू हैव बीन टू लखनऊ तो आई एम श्योर यू माइट हैव विजिटेड द इमाम बाड़ा which is also called as the Bhul Bhulaiya. Imam Bada hai, wahan pe Bhul Bhulaiya hai. Yes, such a building is made that if you visit, I would definitely suggest and recommend. Aisi cheez kabhi nahi dekhi hogi aapne apni life mein. That ek taraf se ghus rahe hain, dusri taraf se nikal rahe hain. And I mean, it's amazing to see that. Kaise bana hai? How have they made it? Got it? Something that is very unique, we find it there. Then, Assam mein, you know, national parks are there. Assam mein, there is Kaziranga and Manas. Wildlife sanctuaries are there. Wildlife sanctuary, pata hai sanctuary kya hota hai? Like, there is a big jungle. हाँ, बड़ा सा एक जंगल है, उसमें जानवर घूम रहे हैं, वही जानवरों के साथ आप ही घूम रहे हैं. Nobody is scared of anyone. सारी चीजें नॉर्मली हो रही हैं. इट सीम्स लाइक यू आर ऑल्सो अ पार्ट ऑफ दैट प्लेस. उसी जगह को आप भी बिलोंग करते हैं. गॉट इट? दैट्स द मार्क एंड दैट्स द यूनिकनेस ऑफ दैट प्लेस. तो ये समथिंग दैट इज टू बी केप्ट इन माइंड. समथिंग दैट नीड्स टू बी विजिटेड वंस. आसाम का काजीरंगा नेशनल वाइल्ड एंड मानस वाइल्ड लाइफ सेंचुरी. अरुणाचल प्रदेश, मेघालय. मेघालय एंड अरुणाचल प्रदेश, दीज आर द टू बिकॉज इट इज इन द नॉर्थ ईस्ट. हमने नॉर्थ ईस्ट के बारे में बातें की ना. यस, खूब सारा जंगल है. Lot of tribals are living and these tribal people, very innocent people, and scenic beauty is marvelous. Itni khoobsurti hai wahan pe na. I mean, the kind of beauty that you find there in these jungles is something that is remarkable. That is to be seen once in lifetime. Ek baar to dekhne layak hai hi hai. Okay, so whenever you get a time, do go, do visit. And of course, you can enjoy these places. Got it? So, let's come back to this. We are talking about this new chapter in history. As you know, this is chapter 9. Just a minute. Okay, I've written the name of the chapter, but I did not write the number. So, it is chapter 9, The Making of Regional Culture. Okay? So, my dear children, which state you belong to? Yes, you belong to Uttar Pradesh. आप उत्तर प्रदेश रीजन को बिलोंग करते हो. कौन सी भाषा बोलते हो? भोजपुरी. Yes, definitely you might be speaking भोजपुरी. लैंग्वेज सुन के, अभी आफ्टर लिसनिंग टू द लैंग्वेज, कितनी बार लोगों की भाषा सुन के समझ में आता है, ओह दिस पर्सन आहा ही स्पीकिंग पंजाबी, पंजाब से है. You speaking Gujarati, Gujarat से?
Oh, this boy is speaking, the way this girl is speaking. Bihar se, are you from Bihar? Are you from Jharkhand? Doesn't it happen? Yes. The language that we are speaking, the language that you are speaking, that is one thing that identifies you. आपकी आइडेंटिफिकेशन आपकी लैंग्वेज से हो जाती है कि अरे ये आदमी, ये इंसान क्या भाषा बोल रहा है. व्हाट लैंग्वेज इज द पर्सन स्पीकिंग? योर लैंग्वेज इज डिटरमाइनिंग योर पोजिशन. पोजिशन नहीं मतलब कि योर योर आइडेंटिटी ऑफ विच स्टेट यू बिलोंग टू. आपकी लैंग्वेज सुनकर लोगों को समझ में आ जाता है. सो यू कैन अंडरस्टैंड दैट लैंग्वेज प्लेज सच एन इंपॉर्टेंट रोल इन एनी पर्सन लाइफ. किसी भी इंसान की जिंदगी में लैंग्वेज का बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल है, इजंट इट? तो मोस्ट कॉमन वे ऑफ डिस्क्राइबिंग द पीपल इन टर्म्स ऑफ लैंग्वेज दे स्पीक, ओके, मोस्ट कॉमन वे ऑफ आइडेंटिफाइंग अ पर्सन is the language he oblique she, मतलब एनी लेडी और एनी इज स्पीकिंग. जो लैंग्वेज वो बोल रहे हैं उससे पता चल जाता है दैट विच रीजन यू बिलोंग टू, वॉट इज योर कल्चर. हम किसी भी वैल्यू वी सी एनी पर्सन, जस्ट नाउ आई टोल्ड यू ना, अरे बिहार के हैं, अच्छा पंजाब के हैं, ओके गुजरात के हैं, क्या है ये? This is the language that is identifying your culture. Your language is identifying your culture. आप जो भाषा बोल रहे हैं उससे समझ में आ रहा है कि आप किस जगह को बिलोंग करते हो. तो a person who is speaking Tamil language, a person who is speaking Odia language, a person who is speaking Gujarati, तो the language the person is speaking उससे समझ में आ जाता है that person is belonging to this state. इसके बाद फन थिंग दैट इज आइडेंटिफाइंग द लैंग्वेज, आइडेंटिफाइंग द कल्चर. कल्चर में वॉट आर द थिंग्स दैट आर इंक्लूडेड? कल्चर में देयर इज लैंग्वेज, गॉट इट? वॉट लैंग्वेज यू आर स्पीकिंग दैट इज आइडेंटिफाइंग यू. इसके बाद फूड, खाना आप क्या खा रहे हो उससे भी पता चल जाता है. योर कल्चर इज वेरी क्लियर. अभी तो कल्चर इज सो, अभी वी आर ए मल्टी कल्चरल कंट्री. यू विल नेवर फाइंड कि पंजाब में यू आर सिटिंग एंड वहां पे इडली डोसा बैठ के खा रहे हैं. तो इडली डोसा खा रहे हैं तो इसका मतलब ये थोड़ी है कि यू आर साउथ इंडियन, यू आर अ पंजाबी. केरला के किसी, यू आर सिटिंग इन ट्रिवेंड्रम एंड ट्रिवेंड्रम में यू आर हैविंग छोला भटूरा, दैट डजेंट मीन कि यू आर अ केरलाइट, दैट डजेंट मीन यू आर अ पंजाबी. वहां पे बैठ के अभी मल्टी कल्चरल है. लेकिन खाना कहाँ का है? वेर डू डज दिस फूड बिलोंग टू? छोला भटूरा, यस पंजाब. यू नो इट वेरी वेल, आई नो इट वेरी वेल, गॉट इट? दैट इज व्हाट आई वाज सेइंग कि फूड, क्लोथ, कपड़े आप क्या पहन रहे हैं, ओके, देन पोइट्री, विच काइंड ऑफ पोइट्री इज रिटन, देन डांस स्टाइल्स आर डिफरेंट, ओके, सो वी आर डूइंग भांगड़ा. सो इफ वेन वी आर डूइंग भांगड़ा, सो विच प्लेस बिलोंग्स टू? यस, वेन आई एम डूइंग गरबा इन द नवरात्रि, आई एम डूइंग द गरबा, सो विच स्टेट? यस, गुजरात. सो जस्ट सी दैट विद द डांस स्टाइल ऑल्सो यू आर आइडेंटिफाइंग द कल्चर ऑफ द पर्सन, इजंट इट? These things are there which defines your identity. Music, किस तरह का गाना सुन के आपको पता चल जाएगा इट बिलोंग्स टू विच स्टेट. पेंटिंग, डिफरेंट काइंड ऑफ पेंटिंग्स ऑल्सो टेल्स अस दैट विच प्लेस द पेंटिंग बिलोंग्स टू. तो हमको ना कभी कभी वी आर नॉट अंडरस्टैंडिंग दीज थिंग्स. वी थिंक कि हाँ ठीक है, वी आर बिलोंगिंग टू सम प्लेस, आइडेंटिटी है. आइडेंटिटी को भी हम फॉर ग्रांटेड लेते हैं. वी डोंट अंडरस्टैंड द इम्पोर्टेंस दैट इज अटैच टू दैट आइडेंटिटी. मतलब हमारी पहचान हमारे देश से है, हमारे स्टेट से है, तो हमारा भी कुछ फर्ज बनता है टूवर्ड्स आवर स्टेट, टूवर्ड्स आवर प्लेस वी बिलोंग टू. वी शुड बी प्राउड ऑफ दैट.
Are you not? Am I not? Got it? So we should be very proud of the region we belong to. There are frontiers are there. Matlab, kitni bar on the basis of region people fight. Gujarati hai, Punjabi hai, Bengali hai, Marathi hai. What is this? So us par ho jate hai. Lekin dhire dhire now the things are changing. Regional boundaries are also changing. But regional identities remain the same. ठीक है, विच प्लेस यू बिलोंग टू. बंगाल में बंगाली में बात कर रहे हैं, इट इज वेरी क्लियर दैट यू बिलोंग टू द स्टेट बंगाल. गॉट इट? एंड इसमें ये भी समझ में आता है दैट रीजनल कल्चर दैट इज देयर टूडे, इट इज द मिक्स्ड ऑफ कॉम्प्लेक्स प्रोसेस ऑफ इंटरमिक्सिंग. टूडे देयर इज इंटरमिक्सिंग ऑफ कल्चर. सारे कल्चर्स अब एक दूसरे में मिल गए हैं. इंटरमिक्सिंग ऑफ कल्चर. गॉट इट? ऑल द कल्चर्स हैव मिक्स्ड एंड लोकल ट्रेडिशंस आर देयर. सम ऑफ द पार्ट्स ऑफ द सब कॉन्टिनेंट द लोकल ट्रेडिशंस आर फॉलोड. सम प्लेसेस जो शहर के कल्चर हैं वो फॉलो होते हैं. तो अभी इन दिस चैप्टर व्हाट वी आर स्टडिंग, इन दिस चैप्टर व्हाट वी आर ट्राइंग टू अंडरस्टैंड इज कि सम ट्रेडिशंस, कुछ जो ट्रेडिशंस है इट अपीयर स्पेसिफिक टू सम रीजन, वेरी मच आइडेंटिफिएबल विद दैट प्लेस. जिस प्लेस को वो चीजें बिलोंग करती हैं हम आराम से उसको आइडेंटिफाई कर पाते हैं, हम आराम से उसको समझ पाते हैं. अदर सीम टू बी सिमिलर अक्रॉस रीजन. कितनी बार क्या होता है, बाउंड्री तोड़ के द रीजन कल्चर, जैसे कि मोस्ट इंपॉर्टेंट इज फूड. फूड को तो बात किसी रीजन, यू कैन नॉट डिफाइन द फूड विथ एनी पर्टिकुलर रीजन. कहाँ का खाना कौन कहाँ खा रहा है, यू नेवर नो दैट. मोमोज, मोमोज बिलोंग, आप बताओ मोमोज बिलोंग टू विच स्टेट? लेकिन एवरीबडी इट्स इट, इजंट इट? नॉर्थ ईस्टर्न पीपल से मोमोज तो हमारा डिश है. असम, मेघालय, त्रिपुरा, मिजोरम, ऑल दीज प्लेसेस से कि हमारा वो चाइना से आया है तो हमने उसको और डिफाइन कर दिया है. तो ओल्डर प्लेसेस से पर्टिकुलर एरिया से दे गेट इन्फ्लुएंस्ड, देयर इज लॉट ऑफ मिक्सिंग अप इज देयर, लेकिन आइडेंटिफिकेशन रिमेन्स वेरी यूनिक. People are identified by the way they are interacting. Got it? So this was an introduction to the chapter. Ye jo chapter mein hum padhenge, what are we studying in this chapter? We are talking about the culture, my dear children. Got it? Is culture mein kya hai? We are understanding. So pehla topic jo hai, that is the cheras. Got it? The Cheras and the development of Malayalam. Cheras and the development of Malayalam. The development of Malayalam. Hi, Malayalam kya hai? Malayalam is a language. South mein a very widely spoken language is Malayalam. तो हाउ डिड दिस लैंग्वेज डेवलप, ये हम लोगों को इसमें पढ़ना है, इस टॉपिक में. दैट व्हाट इज द हाउ डिड, शुरू से मलयालम लैंग्वेज वॉज नॉट स्पोकन, लेकिन ग्रेजुअली एंड स्लोली इट केप्ट ऑन चेंजिंग. सो व्हाट वेयर द चेंजेस, हाउ द चेंजेस हैड हैपेंड एंड हाउ इट हैज अफेक्टेड द लोकल पीपल, आम आदमी को किस तरह से इसने अफेक्ट किया है, ये हम समझेंगे. चेरास क्या था, कैसे मतलब हाउ द लैंग्वेज इज कनेक्टेड टू अ पर्टिकुलर रीजन, ना वी विल बी अंडरस्टैंडिंग इट थ्रू दिस एग्जाम्पल. चेरा किंगडम क्या था, चेरा किंगडम ऑफ महोदयपुरम. ओके, इट वॉज एस्टैब्लिश 9th century में. कहानी समझो, इट्स अ स्टोरी, वेरी इंटरेस्टिंग स्टोरी. ओके, इन 9th century ठीक है, देर वॉज वन स्मॉल स्टेट दैट वॉज एस्टैब्लिश्ड, उसका नाम था महोदयपुरम. क्या नाम था? महोदयपुरम. ओके,
एंड 9th सेंचुरी में, कहां पे? साउथ वेस्टर्न पार्ट ऑफ पेनिनसुला. महोदयपुरम वॉज एस्टैब्लिश्ड इन साउथ वेस्टर्न पार्ट ऑफ पेनिनसुला. हाँ ठीक है, मैं समझा देती हूँ आपको, कंफ्यूजन नहीं होनी है. सो दिस इज द डेकन रीजन. ठीक है, यह है इंडिया का. हम लव रफ मैप हमेशा बनाते हैं ना, सो वी मेक द रफ मैप ऑफ इंडिया. सो दिस वॉज द रीजन, दिस इज साउथ. पहले तो ये समझो, दिस इज साउथ एंड दिस इज वेस्ट. सो साउथ में टुवर्ड्स द वेस्ट दिस किंगडम वॉज एस्टैब्लिश्ड. इट वॉज ओहो दिस किंगडम वॉज एस्टैब्लिश्ड इन द पेनिनसुला. दिस इज द पेनिनसुलर रीजन. तो यहां पे देयर वॉज महोदयपुरम. अभी क्या था कि द लोकल पीपल हु वेर देयर, ओके, पहले से ही था दैट लोकल पीपल वेर स्पीकिंग मलयालम. यहां पे जो लोग रहते थे मलयालम में ही बात करते थे. Got it? Then what happened? कि रूलर्स, जहां के जो जो राजा महाराजा थे महोदयपुरम के, दे एस्टैब्लिश, दे इंट्रोड्यूस मलयालम लैंग्वेज एंड स्क्रिप्ट इन देयर इंस्क्रिप्शंस. व्हाट एवर वॉज रिटन ड्यूरिंग दैट टाइम, उस समय जो चीजें लिखी गई, इट वॉज रिटन इन मलयालम लैंग्वेज. कैसे? हाउ वॉज द लैंग्वेज प्रमोटेड? हाउ डिड द लैंग्वेज बिकम पॉपुलर अमंगस्ट द पीपल हु वर लिविंग इन महोदयपुरम, यहां पे जो लोग रहते थे, प्लस The language had spread in other parts of India as well. हर जगह पे, यहाँ पे, यहाँ पे, यहाँ पे, सब जगह. People cannot go. But what happens? जो inscriptions लिखे गए हैं, जो चीजें लिखी गई हैं, the people who are visiting this place will be seeing पत्थरों पे मलयालम पे लिखा हुआ है, coins पे. तो what happened? The rulers introduced Malayalam language and script in their inscriptions. मलयालम लैंग्वेज वॉज इंट्रोड्यूस्ड इन इंस्क्रिप्शंस. गॉट इट? इंस्क्रिप्शंस, यू नो, yes, all the written thing of the olden times are called as inscriptions. And one of the most earliest example, 9th century mein it has started. Sabse pehla jo humko likhit mein, matlab written mein, we find any language which is giving us information about the rulers of that area was Malayalam. That is the importance of it. It is made to be known as one of the ancient most languages of the country. Okay, official records, because we are getting a lot of informations in Malayalam, that makes Malayalam very important and one of the oldest most languages. The pictures are given there in your book. I will be showing it to you. Main aapko wo pictures jarur dikhaungi. And Cheras ne kya kiya? Because Malayalam mein the inscriptions that were written, it is giving us a lot of information about South India. And Cheras, what did they do? They drew upon the Sanskritic traditions. Cheras drew upon the Sanskritic traditions. Sanskritic traditions. Now you will ask me, what is this Sanskritic traditions? Sanskritic traditions ko samjha do, ma'am. Yes, I'll explain it to you. And now, usme kya hai? What is the base word? Aapko hoge Sanskrit. But this is not Sanskrit. Word is Sanskritic, but the real sense is not Sanskrit. Because temple Kerala mein kya hai? They were borrowing inscriptions, they were borrowing stories from Sanskrit epics. संस्कृत में जो बुक्स लिखी हुई थी वहां से ये बुक्स आ, ये दे वर टेकिंग दिस, बिकॉज वॉट एवर वॉज रिटन ऑन द इंस्क्रिप्शन, वो रिटन फॉर्म कहां से आया, फ्रॉम वेयर हैव दे गॉट दोज रिटन फॉर्म्स.
सो इट वॉज फ्रॉम द अर्ली संस्कृत एपिक. संस्कृत में बहुत सारे देर वे मेनी बुक्स दैट वर रिटन इन इंडिया. फ्रॉम देयर दे हैव बोरोड इट एंड डेटेड टू अबाउट 12th सेंचुरी. दिस वॉज रिटन एंड इन डायरेक्टली वी आर इनडेप्टेड टू संस्कृत. ठीक है, संस्कृत में ये जो लिखे हुए टेक्स्ट थे, दिस इज अ पार्ट ऑफ द चेरा इंस्क्रिप्शंस दैट वी हैव फाउंड इन द साउथ वेस्टर्न रीजन. ये हमको इंस्क्रिप्शंस यहीं पे मिले हैं, वी हैव फाउंड इट हियर ओनली. गॉट इट? हाँ, विल कंटिन्यू विद दिस स्टोरी इन द नेक्स्ट क्लास. ओके चिल्ड्रन, टिल देन थैंक यू सो मच एंड ऑल द बेस्ट टू यू.